अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बलगम वाली खांसी का इलाज। नमकीन पानी से गरारे करना आमतौर पर गले की सोजिश का इलाज है, लेकिन खांसी के लिए भी मुअस्सर है। ये बलगम को पतला कर सकती है और इन चीज़ों को ख़त्म करने में मदद कर सकती है जो आपके गले में जलन पैदा करती हैं। 8 औंस गर्म पानी में 1/4 से 1/2 नमक मिक्स करें, इसके गरारे करें और फिर इसको बाहर थूक दें। अल्लाह हाफिज़।